हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है हमारे चैनल जी अनमोल टेक्निकल ब्लॉग्स में। अगर वीडियो अच्छा लगे फ्रेंड्स तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल घंटी को ज़रूर बजाएं ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन हमेशा मिलते रहे। हेलो फ्रेंड्स, आज बात करने वाला हूँ Redmi 8 स्मार्टफ़ोन के बारे में। इसका फ्रेंड्स मैं फुल रिव्यू करने वाला हूँ। इसका क्या क्या फीचर्स है, चलिए फ्रेंड्स वीडियो को स्टार्ट करता हूँ। इसका प्राइस की बात करूँ फ्रेंड्स तो इसका सेलिंग प्राइस 8,000 रुपया है। चलिए फ्रेंड्स पहले इसका अनबॉक्सिंग कर लेता हूँ। इसमें फ्रेंड्स आपको मिल जाता है एक सेक्शन और इसमें है सिम रिएक्टर टूल्स, साथ में मुफ्त का एक बैक कवर। चलिए मैं इसको साइड में रखता हूँ, मोबाइल को बाहर निकालता हूँ। ये है Redmi 8 स्मार्टफ़ोन। चलिए फ्रेंड्स इसका कवर में प्लास्टिक बाहर निकाल लेता हूँ। ये इस तरह का मॉडल है फ्रेंड्स। चलिए फ्रेंड्स पहले इसको मैं ऑन कर लेता हूँ। इसको ऑन होने में कुछ समय लेगा दोस्तों। और इसके अंदर क्या क्या है फ्रेंड्स, चलिए देख लेते हैं। इसके अंदर फ्रेंड्स आपको मिल जाता है एक चार्जर और साथ में एक USB केबल। डिस्प्ले साइज़ की बात करें फ्रेंड्स तो 15.8 सेंटीमीटर 6.5 इंच का इसका रेजुलेशन टाइप फ्रेंड्स HD प्लस है। इसमें फ्रेंड्स 2GH प्रोसेसर मिल जाता है। इसका ऑपरेटिंग सिस्टम एंड्रॉयड पाई 9 है फ्रेंड्स। इसका प्राइमरी स्टोरेज की बात करें फ्रेंड्स तो इसमें आपको 64 GB इंटरनल स्टोरेज मिल जाता है, 4 GB रैम मिल जाता है। कैमरा की बात करें फ्रेंड्स तो इसमें आपको 12 मेगापिक्सल प्लस 2 मेगापिक्सल डबल प्राइमरी कैमरा और 8 मेगापिक्सल सेकेंडरी कैमरा मिल जाता है। बैटरी पावर की बात करें फ्रेंड्स तो इसमें 5000 mAh का बैटरी मिल जाता है। इसका वारंटी की बात करें फ्रेंड्स तो इसका 1 साल के वारंटी मिल जाता है। ये काफ़ी स्मार्ट दिखने में लगता है। अगर वीडियो अच्छा लगा है फ्रेंड्स तो लाइक और शेयर कर दें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें और बेल घंटी को बजाना ना भूलें ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन हमेशा मिलते रहे। फ़िलहाल के लिए इतना ही फ्रेंड्स। जय हिंद, वंदे मातरम।